ओके गाइस लेट्स गो। उतरने से पहले हम लोग 2 के लाइक सेट कर लेते हैं। ना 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 पोचिंग को नहीं। 2 लाइक्स मार दो गाइस। जिसने भी लाइक नहीं मारा, जिस लोंढे ने भी लाइक नहीं मारा, लाइक मार दो। लेट्स गो। आज नहीं है कोई आ रहा है। एक दो स्क्वाड है। हां इजी साथ पक्के चलेंगे। अगर नॉक हो जाए तो भाई उसके भरोसे कहीं आ भाई। मैं नंबर 4 के टक्कर मैं नहीं हूं। मैं जा रहा हूं वेयरहाउस में। देखना कहीं वहां से आने के लिए देख तो पहले बता रहा हूं। वहां से आने के लिए वो लगेगा, दिक्कत होगी तेरे को। ये दाया तो वो सोच के जाना। एक बंदा जा रहा है। एक बंदा पहुंच गया वेयरहाउस। आगे मत रश करना। ठीक यहाँ पे एक पेड़ पे एक बंदा है। हाँ मैंने कर रहा है। तेरे ये देख फर्स्ट वेयरहाउस पे वो है बंदा है क्या? हाँ एक नॉक है। वो नॉक है। फर्स्ट वेयरहाउस वाला नॉक है। यहाँ पे एक बंदा है। राइट टू फिनिश देम। नहीं होगा। नहीं एंगल नहीं है वो साला। इस नॉक लास्ट में बचाना मे बी। नहीं नहीं 2 बाकी 2 तो बहुत ओ नॉक भाई। एक गोली का था। पेड़ पे नॉक किया ना। हाँ हाँ एक और लास्ट बचा। इसका पता नहीं कहां पे है बट वो तो देखते हैं। ना ना टेक इट इजी। तो मारो उसको। हां नंबर 4। हाँ एक बंदा मेरे को इधर दिखा। बंदा नहीं था, बॉट था। आगे बंदे। ओके आगे बंदे। एक क्या मैं थोड़ा ध्यान रख। ठीक है बाय। थोड़ा साथ रहो। एक चिपक वही। आगे डायरेक्ट किलो। ओके ये चला चला गया पूरा एक बंदे साथ पे। हो रहा है यहाँ पे बंदा दिख रहा है मेरे को। ओके तो लूटने मत जाना। ठीक है आगे क्लोज। वो देखा ध्यान से रख। मार नॉक कर दे तूने उसको। यप मुझे लगा भाई वो पता है बॉट है। मैंने कहा आपसे बोलता हूं। मैं बोल के कि लेफ्ट में एक बंदा है। ऑल डेड ना आजा लेफ्ट से घुस जाए। एक ही गोली का था पता है। हाँ एक गोली मारी पता है। वेरा उसके अंदर है कोई ना। कोई नहीं वेरा उसके अंदर। आजा ओ इधर भी एक बंदा है। बड़े घर पे भाई। एक एचपी कैसे नहीं मरा भाई ये। कहां से कवर दे रहा है ये? यहाँ से। ओके ये वाला नॉक है। ठीक है हीलिंग वाला भाई। कोरोना वायरस वहां तो छुप भाई गेलिया दे दे। तो लास्ट बंदा है। रुक जा कूदा वो पीछे। राइट वाले के इधर आ रहा है। आ जाओ लेफ्ट गया। फेल दिया डाल दिया भाई गया पूरा। देख ले रहा हूं। बोट आया आजा। अरे भाई बोट इधर अब है। अरे मैंने वो तेरी फ्रंट पे एक आ गया। 2 तो बोट है। अरे भाई क्या ना वो इसका लेवल दे दीजिए। मेरी हेल्थ देखो। बे वो छोड़। जैसे मैंने इसको मारा वैसे वो भी मर गया भाई। पीछा नहीं। और
प्लीज जरूर से लाइक वाला बटन दबा देना ओनली। सर सुबह हो गई। ओ माय गॉड। लेफ्ट वाले को लो, पूरा पूरा जाएगा वो। मिस हो गया मेरे से। हाँ ना, मैं ऊपर वाले को लेना चाहती हूँ। नहीं वो पूरा खत्म हो सकता है। हाँ हाँ वो तो मारा उसने किसी एक को। निकला होगा। पुश कर दिया उनको किसी ने। इस 4 की डुनमुन हो गई। क्या कर रहा है? जंप कर रहा हूँ। आई जंप करने की ट्राई कर रहा है, नहीं काम कर रहा है। वो दे नीचे देख रहा है मेरे को भाई। वो मेरे को देख रहा है कि मैं भाई वो नीचे देख रहा है, लेकिन वो मेरे को देख रहा है लेकिन वो नीचे देख रहा है। मेरे में बूस्टर्स पड़े थे, लेके आओ ऐसा पूरा ये बात। ये ऐसे लोग क्यों बजाते लास्ट तक? ओह गाड़ी है फक। अरे अटक। हेलो हेलो
हो गए भाई 23 किल और बोलो कौन बोल रहा 23 किल करना है कौन बोला 23 किल करना है भाई लाई पैसा ला भाई पैसा ला 10,000 निकाल भाई पैसा निकाल पैसा के वसूल में पैसा। इसकी भाई पैसा वसूल में ठीक है प्लस तो हो गया मेरा भी मेरे को कोई गम नहीं है 39 प्लस हुए ओपी ये हाईलाइट तो बनती है भाई ओ भाई